हेलो दोस्त, हम लोग कस्टमर के यहाँ आए हैं। कस्टमर की ये वॉशिंग मशीन है। जैसे कस्टमर कह रहा है हमारी वॉशिंग मशीन से आवाज बहुत ज्यादा आ रही है, हमारी वॉशिंग मशीन कंपन ज्यादा कर रही है। तो क्या खराबी होगी? आप सबसे पहले अपने इसके ऊपर के पार्ट्स वगैरह को खोल लेंगे, पीछे के अपने जो हमारा पीछे का पल्ला होता है इसके नट को खोल के इसको साफ सुथरा कर लेंगे, मतलब सारी चीजें आपको दिखे। आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले वॉशिंग मशीन का हमारे कंपन ज्यादा कर रही है, आवाज ज्यादा आ रही है। तो आप लोग जो ये आप देख रहे होंगे ये स्प्रिंग लगी है, तो ये स्प्रिंग वगैरह चेक करेंगे कहीं ये ढीला तो नहीं है ज्यादा, और हमारी ये स्प्रिंग वगैरह खराब तो नहीं है। अगर आपकी ये स्प्रिंग जो चारों साइड लगी होंगी, चार कोने में, एक ये लगी, दूसरी यहाँ, दो आगे लगी होंगी, इनको चेक करेंगे बारी बारी से। अगर ये सही है हिला के देखेंगे, अच्छे से कसी हैं, बढ़िया अच्छे से काम कर रही हैं। तो अब इसके बाद हम लोग का पहला पॉइंट तो हो गया, इसको चेक करेंगे। इसके बाद हमारा दूसरा पॉइंट होगा जो नीचे गियर बॉक्स लगा होता है, जो गियर बॉक्स हमारी स्टब को वॉश और स्पिन में घुमाता है। तो अगर हमारा गियर बॉक्स खराब होगा, गियर बॉक्स फंस रहा होगा, तो इस वजह से भी हमारी वॉशिंग मशीन बहुत ज्यादा कंपन करती है। क्योंकि गियर बॉक्स खराब होगा तो इस तरह से ये हिलेगा, और हिलेगा तो अगल बगल भिड़ेगा, और भिड़ने से क्या होगा, आवाज आएगी। अगर साकर भी हमारी लूज होंगी तो ये इस प्रकार से हिलेगा और कंपन करेगा और आवाज आएगी। तो आप लोग जैसे कि चेक करेंगे इसी प्रकार से। और तीसरा कारण होता है, ये जैसे वॉशिंग मशीन है इसको एक बराबर समतल, ये जैसे जमीन है ये समतल जगह चाहिए होती है रख के चलाने के लिए। अगर समतल जगह भी नहीं होगी, ये वॉशिंग मशीन यहाँ वहां से ऊपर नीचे होगी, तो इसका क्या होगा, घूमेगी तो ये ज्यादा कंपन करेगी। कंपन करेगी तो क्या होगा, अगल बगल भिड़ेगा और आवाज आएगा, और कंपन भी करेगी अगर समतल जगह पे नहीं होगी। तो तीन कारण आपको चेक करने हैं जब वॉशिंग मशीन ज्यादा कंपन कर रही होगी। सबसे पहले नंबर में चेक करेंगे ये चारों जो साकर लगे होते हैं ये सही है या नहीं सही है। नीचे का गियर बॉक्स हमारा सही है नहीं सही है, फंस तो नहीं रहा है कहीं कि जिसकी वजह से कंपन ज्यादा इस तरह हिलता है तो कंपन होता है। और तीसरी नंबर में आप देखेंगे कि जो हमारी जमीन है वो समतल है या नहीं है, एकदम बराबर जगह में हमारी वॉशिंग मशीन रखी है या नहीं रखी है। तो ये तीनों पॉइंटों को आप लोग अच्छे से देख लेंगे। इस तीनों पॉइंटों का ही कारण होता है वॉशिंग मशीन का ज्यादा कंपन करना। आज के लिए इतना ही।